बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है राशिद और आप देख रहे हैं राशिद अली टीवी यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान है। आप किसी के नाम के भी रिंगटोन बनाकर अपने मोबाइल फ़ोन में यानी कि आप सेव कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये सब कुछ कैसे है ये जान लेते हैं। तो दोस्तों, से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को दबाकर ऊपर ऑल के ऑप्शन पर भी क्लिक कर दें। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उसके लिए आपको छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जो आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख रहे हैं ये। तो इसका नाम है दोस्तों माई नेम रिंगटोन। तो ये आपको कहाँ से मिलेगी मैं आपको आगे चल के बता देता हूँ। आपने वीडियो को पूरा वॉच करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना दोस्तों, आपको समझ नहीं आएगी फिर। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने इस एप्लीकेशन का इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है दोस्तों। ये आप देख रहे हैं ऊपर आप देख रहे हैं माई नेम रिंगटोन। तो आपने दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोस्तों इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने यहाँ क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक कर देना है। फिर आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपने दोस्तों थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने उस बंदे का नाम लिख लेना है जिस बंदे के नाम की रिंगटोन आप बनाना चाहते हैं। तो इधर यानी कि नाम लिख लेना है। जैसा कि मैं नाम सर्च कर लेता हूँ अपना नाम। तो राशिद खान आपका फ़ोन आ रहा है, यानी कि जो इस नाम की रिंगटोन है वो बनकर आ जाएगी तब जब मैं इसे सेव करूँगा। तो मैं इसे सेव के बटन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो फिर मैं सेव के बटन पर यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो ये जो रिंगटोन है मेरे मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगी। तो आप इसी तरह किसी भी बंदे के यानी कि नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो ये अपने मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगी। तो आप इसे जहाँ पर मर्ज़ी आप लगाएं तो लगा सकते हैं। यानी कि आपको कोई कॉल करे तो आप वहाँ भी लगा सकते हैं या किसी और जगह पर आप जहाँ भी चाहें तो अपने नाम की रिंगटोन बनाकर यहाँ लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है। आप जो वीडियो देख रहे हैं आपने इसके टाइटल पे क्लिक कर देना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक दे दिया है। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। तो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं तक थी। तो मुझे उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को अपने और दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।